देखो देखो देखो, ये कितना प्यारा घर है। ये गाय क्या खा रही है? बच्चा आपको दिख रहा है क्या? ये गाय तो चॉकलेट खा रही है। ये शेर को देखो, अरे ये मुर्गी को क्या हो गया है? अरे ये कितनी प्यारी गाड़ी है, कितनी अच्छी गाड़ी है। इसको चलाओ, इसको, ये तो खुद से चलती है। देखो देखो देखो, ये एक और गाड़ी आ गई है। ये भी कितनी प्यारी है। इनके ऊपर कौन बैठा है? इन्होंने तो चश्मे पहन रखे हैं। ये देखो देखो, डॉल आ गई। डॉल को बिठाओ, डॉल को लेटा दो, बिठा दो। अरे डॉल, तुम क्या कर रही हो? इन गाड़ियों को चला रही हो। देखो देखो, डॉल को गाड़ियां चला रही है। ये देखो, ये क्या है? ये तो एप्पल है। अरे ये एप्पल के तो 2 टुकड़े हो गए हैं। लो डॉल, तुम एप्पल खाओ। देखो देखो देखो, डॉल तो एप्पल खा रही है। इस एप्पल को काटेंगे। देखो बच्चों, ओ ये चाकू से एप्पल को काट दिया। डॉल को खिला दो। लो डॉल, एप्पल खा लो। देखो देखो, ये क्या आ गया है डॉल के पास? ये डॉल के पास ये जेली आ गई है, जेली वाली बॉल आ गई है। ओ वाओ, इस बॉल में से तो ये क्या निकल रहा है? कितनी प्यारी बॉल है बच्चों। देखो कितना अच्छा लग रहा है इसको दबा के। वाओ, ये तो मेरी फेवरेट है। देखो देखो देखो, ये कौन आ गया है अब? ये घोड़ा आ गया है। इस घोड़े को क्या खिलाएंगे हम? इस घोड़े को चॉकलेट खिलाएंगे। कौन सी चॉकलेट खिलाएंगे? जेम्स खिलाएंगे। लो घोड़ा, आप जेम्स खाओ। देखो देखो, ये एक और कार आ गई है। इस कार को चलाएंगे। इस कार को कौन चलाएगा? इस कार को कैप्टन अमेरिका चलाएगा। चलाओ। ये देखो, ये क्या है? ये ऑरेंज है। इस ऑरेंज को कौन खाएगा? इस ऑरेंज को भालू खाएगा। लो भालू, तुम ऑरेंज खाओ। देखो ये कितना प्यारा लग रहा है। सभी लोग कितने प्यारे लग रहे हैं। देखो ये क्या चीज आ गई है? ओह, ये तो चक्री है। इसको घुमाओ। वाह, कितनी अच्छी लग रही है। कितना प्यारा कलर है इसका। कितनी अच्छे से घूम रही है। बच्चों कैसा लगा आपको ये? वाह, इसको यहाँ रख देते हैं। चलो, अभी एक और गाड़ी आ गई है, पुलिस वाली। अरे ये पुलिस वाली गाड़ी यहाँ क्यों आई है? ये क्या एक्सीडेंट हो गया है कि यहाँ पे? चलो चलो चलो, इनको अलग अलग करते हैं, इनके एक्सीडेंट को बचाते हैं। ये देखो, डॉल को लिपस्टिक लगाओ। लो डॉल, तुम लिपस्टिक लगाओ। चलो, ये लिपस्टिक तुम अपने पास रख लो। देखो देखो देखो, ये क्या है? ये कितना प्यारा छोटे छोटे सा घर है। वाह, इसमें दरवाजा भी है। इस घर में कौन रहेगा बच्चों? इस घर में कौन रहेगा? मैं रहूंगा। चू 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 चू, मैं रहूंगा इस घर में। चलो, इस घर में इसको रहने देते हैं। वाह, ये सब कितने प्यारे लग रहे हैं। ये घर कितना प्यारा लग रहा है। इस घर में कौन कौन रह रहे हैं? ये देखो, एक गिफ्ट, एक मैजिकल बॉक्स दिखाती हूँ बच्चों आपको। इस मैजिकल बॉक्स में क्या है? देखो देखो देखो, ये देखो मेरा मैजिक बॉक्स। इसमें क्या है? ये कौन है? वाह, ये कितना प्यारा लग रहा है, छोटा सा टेडी। इसको यहाँ रख देते हैं। ओ, एक और देखो, ये भी कितना प्यारा लग रहा है। इसको भी यहाँ रख देते हैं। ये कितनी प्यारी लड़की है। वाह वाह, ये सब कितने अच्छे लग रहे हैं। ये कौन आ गया है? घोड़ा आ गया है ये इनके पास। ये देखो, ये क्या है बच्चों? ये स्ट्रॉबेरी है। ये कौन खाएगा इसको? इसको खिलाते हैं। अरे वाह, कितना प्यारा टेडी है। इसको भी यहाँ रख देते हैं इनके पास। वाह बच्चों, इस गिफ्ट बॉक्स में तो क्या क्या निकला है। इतना प्यारा प्यारा गिफ्ट किसने दिया मुझे? आपको भी चाहिए ऐसे गिफ्ट? वाह, ये सब लोग कितने अच्छे लग रहे हैं। ये कार चला रहा है, ये जेम्स खा रहे हैं, और ये एक और डॉल आ गई है। वाह, इसको भी यहाँ बिठा देते हैं। इसको भी गिफ्ट देते हैं। इसको क्या गिफ्ट देते
इसको भी एक बॉल गिफ्ट करते हैं। अरे वाह, कितनी प्यारी बॉल है। इसमें से जेली जैसा क्या निकल रहा है बच्चों? वाह, कितनी प्यारी बॉल है ये। लो डॉल, तुम ले लो इस बॉल को। लो डॉल, तुम चॉकलेट भी खा लो। एक और चॉकलेट खा लो। और कौन सी चॉकलेट खाओगी तुम? डेयरी मिल्क भी खा लो। वाह, ये सब लोग चॉकलेट खा रहे हैं। देखो बच्चों, ये कितने सारे टॉयज हैं। देखो, आपको कितने सारे टॉयज दिखाऊंगी। ये क्या है? ये एग शेप का क्या है ये? चलो खोल के देखते हैं। अरे, ये तो खुल ही नहीं रहा है। देखते हैं इसके बाद में। अरे ये क्या? 2 और 3 लिखा हुआ ब्लॉक। और क्या क्या है देखते हैं। ठीक है, रोबोट पिंक कलर का। वाओ, कितना अच्छा है। अरे डॉल, तुम्हारी गर्दन कहाँ गई? अरे डॉल की गर्दन ढूंढो। किसी ने देखी थी क्या? कहीं दिख रही है क्या इसमें? मुझे तो नहीं दिख रही। चलो देखते हैं, बाद में कहीं दिख जाए। अरे लाफिंग बुद्धा, तुम कितने अच्छे हो। कितना जोर से हंस रहा है। कितना मोटू मोटू सा पेट है। वाओ वाओ, कितना अच्छा है। और क्या क्या है देखो। अरे दोस्तों, ये क्या है? अरे ये तो रोज है, गोल्ड वाला। कितना अच्छा है। और क्या है इस बॉक्स में? अरे तुम क्यों रो रही हो? खिलौने से फिर लो ना, क्यों नहीं? खिलौने से फिर लो ना, क्यों नहीं ले रही? नहीं देती? तुम्हारे पास पैसे नहीं है? मैं दिला दूं? इनमें से क्या लेना है? क्या लोगी? गुड़िया लोगी? कितने की है ये गुड़िया? 50 की है। अच्छा, ये तीनों? अच्छा, ये तीनों दे दो फिर। ले लो इनसे 3। फिर क्यों रो रही हो? और खिलौने चाहिए? इनमें से क्या चाहिए? क्या चाहिए इनमें से? चाणक प्याली चाहिए? ये चाणक प्याली कितने की है? 50 की है। चल ले लो फिर, आओ ले लो। फिर क्यों रो रही हो? और खिलौने चाहिए? इनमें से क्या चाहिए? गुड्डा चाहिए? ये कितना क्या है? 30 का है। आओ ले लो। हाँ, ये लो, उठा लो। अब फिर क्यों रो रही हो? और खिलौने चाहिए? हाँ, और क्या लोगी इनमें से? बाल लोगी? ये बाल कितने की है? 10 की है। हाँ, बाल ले लो। अब फिर क्यों रो रही हो? और खिलौने चाहिए? इनमें से क्या चाहिए? कार चाहिए? बड़ी वाली या छोटी वाली? बड़ी वाली। कितने की है बड़ी वाली? है 50 की है। चलो ले दे दो, ले लो। फिर क्यों रो रही हो? और खिलौने चाहिए? इनमें से और क्या चाहिए आपको? गुड़िया चाहिए? बड़ी वाली? ये कितने की है बड़ी वाली? 100 की है। अच्छा, दे दो। हाँ, ले लो। फिर क्यों रो रही हो? और खिलौने चाहिए? अच्छा, इनमें से क्या चीज चाहिए आपको? पलंग चाहिए? ये कितने का है? 20 का है। अच्छा, दे दो, ले लो आओ। फिर रो रही हो? फिर क्या मसला? क्यों रो रही हो? खिलौने चाहिए? अच्छा, इनमें सब क्या चीज लोगे आप? ताश लोगे? क्यों, खेलना है इनसे? कोई और चीज लेनी है? अच्छा, पहले ताश दे दो इसको ही। दे दो।
रो रही हो? और खिलौने चाहिए? इनमें से क्या चीज लोगी? बंदूक लोगी? ये कितने की है? 40 की है। हाँ अच्छा दे दो, इसे ले लो। अब फिर क्यों रो रही हो? और खिलौने चाहिए? इनमें से क्या चीज लोगी? क्या चीज लोगी इनमें से? कुकर लोगी? कितने का है? 80 का है। अच्छा दे दो, ले लो। अब फिर उन लग क्यों रो रही हो? खिलौने और चाहिए? अब इनमें से क्या चीज लोगी? घोड़ा लोगी? ये कितने का है? 60 का है। ये वाला आपको यही चाहिए? अच्छा ये ले लो, आओ। अब फिर क्यों रो रही हो? और खिलौने चाहिए? अच्छा आपको क्या चाहिए अब? हाँ क्या चाहिए? शीशा चाहिए? ये कितने का है शीशा? 50 का है। इसमें अपना मुंह देखना है आपने। आओ उठा लो, फिर दे दो इसे, मैं आपको पैसे दूंगा। अब फिर क्यों रो रही हो? और खिलौने चाहिए? इनमें से क्या चीज चाहिए आपको? और क्या क्या चीज चाहिए? लाठी चाहिए? ये कितने की है? 40 की। अच्छा फिर दे दो इसे, ले लो। फिर क्यों रो रही हो? और खिलौने चाहिए? अब इनमें से क्या चीज लोगी? गाड़ी क्या, वो चमकने वाली, चलने वाली? अच्छा यही वाली? ये कितने की है? 200 की है। कम नहीं हो सकते? नहीं हो सकते। अच्छा आओ ले लो, इसे दे दो। फिर क्यों रो रही हो? और खिलौने चाहिए? अच्छा इनमें से अब क्या चीज लोगी? कप लोगी? कितना है ये कितने का है कप? 10 का है। अच्छा इसे दे दो, ले लो। हाँ यही वाला। फिर क्यों रो रही हो? खिलौने चाहिए? इनमें से कौन क्या चीज चाहिए? हाँ कार चाहिए? सफेद वाली है पीली? हाँ सफेद चाहिए। अच्छा सफेद कितने की है? सफेद कितने की है? 100 की है। 100 की सिर्फ। अच्छा ले लो इसे, दे दो इसे। खिलौने अब और नहीं चाहिए? अब इनके पैसे दे दूं? आपके पास पैसे नहीं है? नहीं है? ओ आपके कितने पैसे बनते हैं? कम नहीं करोगी? क्यों इतनी सारी चीजें लिए नहीं करोगी? पूरा 1000 लोगी? अच्छा ये अपना 1000 लो। फिर कल भी आओगी? चलो ठीक है।